إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفقه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص وقال تعالى في موضع آخر فمن عفا وأصلح فأجره على الله محترم حاضرین جمع اور میری پردہ نشین ماں اور بہنیں میں نے خطبہ مسنون کے بعد سورہ شورا کی آیت نمبر 40 کا ایک ٹکڑا آپ کے سامنے پڑھا جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا فمن عفا جو کوئی معاف کیا اور اصلاح کا کام کیا فمن عفا واصلح فاجرہ علی اللہ تو اس کا اجر اللہ رب العالمین پر ہے اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے بندے کو بہترین اجر سے نوازتا ہے جو بندہ کے معافی کو اختیار کرتا ہے معاشرے میں صلاح صفائی اصلاح کا کام کرتا ہے محترم سامعین ہم جس معاشرے میں جیتے ہیں جس ماحول میں ہم جیتے ہیں وہاں ہمارے درمیان دو چند مسائل پیش آتے ہیں ایسے مسائل پیش آتے ہیں کہ جن کی وجہ سے ہمارے اندر غصے کا جذبہ پیدا ہوتا ہے پھر اس کے بعد میرے بھائی کہ جب غصے کا جذبہ پیدا ہوتا ہے تو نفرتیں عداوتیں اور غصے کا رویہ ہمارے اندر اتنا زیادہ پیدا ہو جاتا ہے کہ ایک دوسرے سے ہمیں دشمنیاں پڑھنے لگ جاتی ہیں تو محترم سامعین اگر ہم ایسے حالات میں ایسے مسائل کے موقع پر جب غصہ آتا ہے اس غصے کو جب ہم کنٹرول کرتے ہیں جب اس غصے کو قابو میں کرتے ہیں تو اس کے بعد جو ہمارے ساتھ جو غلط معاملہ ہوا جو ہمارے ساتھ خطا ہوئی خطا کرنے والا غلطی کرنے والا جب غلطی کرتا ہے جب اس کے معاملے میں جب ہم غصے کو کنٹرول کرتے ہیں میرے بھائی تو نظر انداز کرتے ہوئے اگر ہم اپنے غصے کو کنٹرول کرتے ہیں اور تو یہاں آ کر کے دیکھیے میرے بھائی کہ معاف کرنا ہمارے لیے آسان بن جاتا ہے جب ہم نظر انداز کرتے ہوئے غصے کو کنٹرول کر لیتے ہیں ایسے مسائل پر تو ہمیں معاف کرنا بڑا آسان بن جاتا ہے تو اس لیے میرے بھائی جب کبھی ہمیں غصہ آتا ہے یا غصے جیسے کام ہمارے سامنے ہونے پر غصہ ہمارا بے قابو ہونے لگتا ہے ایسے موقع پر ہمیں غصے کو کنٹرول کرنا چاہیے کیونکہ جب ہم احادیث کو پڑھتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے غصے کو کنٹرول کرنے پر کئی فضیلتیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں یہاں تک بیان کیا ایک صحابی نے پوچھا اللہ کے نبی میں جنت میں جانا چاہتا ہوں جنت میں جانے والا عمل کیا ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تغضب غصہ مت کرو
तो मतलब यह है कि आदमी अगर ऐसे मसाइल जब पैदा होते हैं जो गुस्से को उभारते हैं, जब इंसान को गुस्सा आता है उस गुस्से को अगर इन अहादीस को सामने रखते हुए, गुस्से को कंट्रोल करने की जो फजीलतें हैं उन अहादीस को सामने रखते हुए अगर हम अपने गुस्से को कंट्रोल कर लेते हैं, उसका बड़ा फ़ायदा तो आखिरत में मिलता है, लेकिन दुनिया में एक बड़ा फ़ायदा उसका यह मिलता है कि माफ़ करना उसके लिए आसान बन जाता है। तो मोहतरम सामीन, देखिए मेरा अनुमान भी इसी हवाले से है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन माफ़ी को पसंद करता है। अब माफ़ी के हवाले से जब बात आती है तो पहली बात इस हवाले से है मेरे भाई कि माफ़ी के लिए जब हम कुरान हदीस को पढ़ते हैं तो तीन अल्फाज हमें मिलते हैं माफ़ करने के लिए। माफ़ी के अल्फाज, माफ़ी के हवाले से तीन लफ्ज हमें, तीन कलमे, तीन अल्फाज अरबी में हमें मिलते हैं। पहला लफ्ज अफू, माफ़ करना, इसी से अफू। इसका माना यह होता है मेरे भाई कि अफू का माना होता है कि पूरी तरीके से माफ़ करना, आधा माफ़ करे आधा छोड़े, फिर थोड़ा इंतकाम ले माफ़ कर दिए, ऐसा नहीं, पूरी तरीके से उसे माफ़ कर देना, इसे कहते हैं अफू। दूसरा लफ्ज इस्तेमाल हुआ अरबी में माफ़ी के लिए असमह, इसका मतलब ये होता है, इसका माना यह है कि जब तुम माफ़ कर रहे हो तो तुम्हारे अपने दिल में माफ़ करने वाले के लिए ना दिल में नफरत होनी चाहिए ना मलामत उसे करना चाहिए। माफ़ी के साथ उसकी गलती पर ना मलामत हो ना हमारे दिल में नफरत हो, हमारे दिल में बुग्ज ना हो, हमारे दिल में उसके हवाले से बुराई ना हो। माफ़ करते बिल्कुल खुले दिल से हमें उसे माफ़ करना चाहिए, माफ़ करते हुए कभी मलामत भी नहीं करना चाहिए, इसे कहते हैं असम। तो तीसरा लफ्ज जो अरबी में माफी के लिए जो इस्तेमाल हुआ है वो है गफूर। इसके माने हैं मेरे भाई कि माफ करने के साथ साथ एहसान करना। मोहतरम सामीन, अल्लाह रब्बुल आलमीन हम तमाम की माफी के लिए जिस लफ्ज का इस्तेमाल किया कुरान मजीद में कसरत से, इसी लफ्ज को इस्तेमाल किया गफूर और रहीम, इन्नहु काना गफ्फारा। गफूर का लफ्ज इस्तेमाल कर अल्लाह ताला ने कि अल्लाह ताला बख्शने वाला, अल्लाह ताला जब अपने बंदों को बख्शता है तो उसके साथ एहसान भी करता है। जैसे कि कुरान मजीद में आप देखेंगे अल्लाह ताला ने जहां भी मगफरत का जिक्र किया है अक्सर जगहों पर आपको यह मिलेगा अल्लाह ताला माफ करने के साथ साथ बंदे को रहमत अता करेगा। गफूर और रहीम, बख्शने के साथ अल्लाह रब्बुल आलमीन की एक और सिफत का तज़किरा हो रहा है कि वो रहीम है, रहम करने वाला है, रहमत अता करने वाला है। तो अल्लाह तबारक व तआला जब अपने बंदे को बख्शता है, अपने बंदे को माफ करता है, जन्नत जैसी नेमत उसे अता करके वह एहसान उसे अता करता है। तो माफी के साथ एहसान करने को गफूर कहते हैं। तो मोहतरम सामीन, माफी के लिए अरबी में पता यह चला कि तीन अल्फाज ऐसे इस्तेमाल होते हैं जो माफी के लिए, एक है अफू, दूसरा है समा, तीसरा है गफूर। तो मोहतरम सामीन, आइए आपको ये भी बताता मैं चलूं कि माफी के हवाले से जब ये अल्फाज में मालूम हुए तो हमें माफ़ी की अहमियत भी अल्फाज से मालूम होती है, माफ़ी की फजीलत भी हमें मालूम होती है। तो हम अपने माशरे में कहाँ कहाँ हमें इस माफ़ी की सिफत को अपनाना चाहिए, कहाँ कहाँ किन जगहों पर माफ़ी के इस अमल को हमें अमल पैरा होना चाहिए, माफ़ी के इस अमल को अपनाना चाहिए। तो अगर हम देखें तो इसकी लंबी बड़ी फहरिस्त है, चंद जगहों को मैं बयान करके मिसाल के तौर पर फिर मैं अपनी बात को आगे बढ़ाऊँगा। उनमें सबसे पहली जगह है मेरे भाई जहां हमें अपने माशरे में माफ़ी को इख्तियार करना चाहिए, दोस्तों के दरमियान। जब हमने किसी से दोस्ती की है, जबकि हमारा एक दोस्तों का एक सर्कल है, तो इनके दरमियान रहते हुए कुछ ना कुछ खताएं गलतियां होते रहती है, कुछ ना कुछ मामलात बिगड़ते रहते हैं, कुछ ऐसे मसाइल भी आ जाते हैं जहां तकलीफ भी उठानी पड़ती है। ऐसे मामले में दोस्तों के दरमियान माफ़ी को बहुत अहमियत देना चाहिए, माफ़ी को हमें मुकदम रखना चाहिए। एक और जगह जहां हमें माफ़ी का लिहाज करना चाहिए, खानदान के अफराद के दरमियान। ये खानदान है, एक कुंबा है, एक कबीला है, सब मिलकर के रहते हैं, एक खानदान के अफराद हैं, तो इनके दरमियान गमी खुशी के मामले में एक दूसरे से मिल जाते हैं। ऐसे हालात में कहीं ना कहीं खानदान के दरमियान गलतियां हो जाती हैं, ऐसे मसाइल उठते हैं कि जहां गुस्सा उभर कर सामने आता है, नफरतें फैलने की
फैलने का डर होता है, ऐसे मौके पर माफी को हम इख्तियार करें। एक और जगह जहां पर हमें माफी का लिहाज करना चाहिए वह है मेरे भाई मातहतों के दरमियान, कि हमारे मातहत जो होते हैं, हमारे पास जो खिदमत करने वाले जो होते हैं, हमारे जो खादिम होते हैं, हमारे जो गुलाम होते हैं, हमारे पास नौकरी से जो काम करने वाले होते हैं, उनकी से उनसे भी हमारी जात के मामले में कभी गलतियां होती हैं, उनके साथ भी माफी का हमें मामला करना चाहिए। माफी का एक और जगह ये भी है मेरे भाई कि लेन देन के मामले में भी कभी ऊंच नीच होती है, लेन देन के मामले में भी माफी को हमें इख्तियार करना चाहिए। इसी तरीके से मियाँ बीवी के मसाइल में खास करके माफी का लिहाज अगर हम करते हैं तो यहाँ मियाँ बीवी के मामलात सुधर जाते हैं। मियाँ बीवी के मामलात में कितने ही मसाइल ऐसे आते हैं जहाँ अगर एक शोहर बीवी की गलती को अगर उसे माफ नहीं करता है, या बीवी शोहर की गलती को अगर माफ नहीं करती है, तो वो जिंदगी सुकून से आरी हो जाती है, वो जिंदगी में सुकून नहीं नजर आता है। मियाँ बीवी एक दूसरे की गलतियों को अगर माफ करते हुए चलेंगे, एक दूसरे को माफी मांगते हुए अगर हम चलेंगे, माफी की एक सिफत को अगर मियाँ बीवी अपनी जिंदगी में से अपनाते हैं, तो खुद ब खुद मसाइल सुधर जाते हैं, वो जिंदगी बड़ी खुशनुमा बन जाती है। आई इसी तरीके से मेरे भाई कि माफी के इस अमल को अड़ोस पड़ोस के साथ भी हमें इख्तियार करना बहुत जरूरी है। हम जहाँ रहते हैं वहाँ हमारे अड़ोस पड़ोस लोग भी रहते हैं, हमारे पड़ोसी होते हैं, पड़ोसियों के बड़े हुकूक पाए जाते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मुझे डर है कि कहीं जिब्राइल जो वसीयतें पड़ोसी के हवाले से लेकर मेरे पास आते हैं, मुझे इस हवाले से डर महसूस हो रहा है कि कहीं पड़ोसी को मेरा वारिस ना बनाया जाए, मेरे माल का वारिस ना बनाया जाए, माल की विरासत का हकदार उसे कहीं करार ना दिया जाए, इस बात से मैं डरता हूं। इससे पता चलता है पड़ोसी के बड़े हुकूक है, उनमें से पड़ोसी का एक बड़ा हक यह है कि पड़ोसी से हमारे मामले में कहीं ना कहीं गलती होती है, कहीं ना कहीं उससे चूक होती है, कहीं ना कहीं पड़ोसी हमारा ऐसा काम कर देता है जिससे हमें तकलीफ होती है, तो वहां हमें अपने पड़ोसियों को माफ करना चाहिए, माफी की इस सिफत को वहां हमें इख्तियार करना चाहिए। तो मोहतरम सामीन, तो चंद जगहों का मैंने जिक्र किया, तो अपने हर मामले में अगर हम माफी को इख्तियार करते हैं, माफी का लिहाज करते हैं, तो माशरे के अंदर जो आज इतने सारे मसाइल जो पनप रहे हैं, इतने सारे जो मसाइल हमारे दरमियान उठ रहे हैं, जो कोर्ट कचहरी के जो मामलात हमारे सामने आते हैं, ये सब मामलात उसी वक्त होते हैं जबकि हम माफी की सिफत को छोड़ देते हैं। एक दूसरे को माफ करना अगर हम शुरू करेंगे तो माशरे के अंदर फितना और फसाद खुद ब खुद खत्म होगा, माशरे में इस्लाह का काम खुद ब खुद शुरू होगा। कहीं कितनी ही जगहों पर अगर हम माफी को इख्तियार करते हैं वहां माहौल बिगड़ने के बजाय सुधर जाता है। तो मोहतरम सामीन, आइए आपको मैं आज बताता चलूं कि आज का मुसलमान माफी को क्यों पसंद नहीं करता है, माफ करना क्यों नहीं चाहता है, माफी की इस सिफत को क्यों अपनाना नहीं चाहता है। उसकी दो वजह हैं। पहली वजह माफ ना करने की आज के मुसलमान की, पहली वजह आज का मुसलमान माफी को ना पसंद करने की यह है कि माफी को वो बेइज्जती समझता है, माफी को वो कमजोरी समझने लगता है, माफी को एक अपनी अना का मामला बना लेता है, और मध्य मुकाबिल को वो कमतर समझने लगता है। ये पहली वजह है मेरे भाई कि आज हम मुसलमान एक दूसरे को माफ करने के लिए तैयार क्यों नहीं हैं, एक दूसरे को हम माफ करना पसंद क्यों नहीं करते हैं। उसकी पहली वजह यही है कि अपनी बेइज्जती हम समझते हैं, अपनी कमजोरी हम समझते हैं, अपनी अना का मामला हम बनाते हैं, और सामने वाले को कमतर समझ करके हम उसे माफ करना पसंद नहीं करते। अगर हम हदीस पढ़ते हैं, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़े बेहतरीन अंदाज में इस बात को वाज़े किया, अगर वाकईत हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती हैं, आपसे अगर हमें मोहब्बत है, तो आपसे मोहब्बत का तकाजा यह है कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक एक हदीस पर हम अमल पैरा हों, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस को हम अपनाने वाले बने। तो देखिए, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माफी के हवाले से जो हदीस जो बात हमारे लिए बयान की, बड़ी अहम बात आपने कही। सही मुस्लिम की रिवायत है, हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, माज़ादल्लाहु अब्दन बिअफ्विन इल्ला इज़्ज़ा,
कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला बंदे की इज्जत में बराबर इजाफा करता है जब बंदा माफी को इख्तियार करता है, बंदा माफी की सिफत को इसे अपना लेता है, बंदे की इज्जत में इजाफा होता है। माफ करना उसके लिए बेइज्जती या कमजोरी, उसका अना का मामला या मद्दे मुकाबिल को जो वो कमतर समझना है, ऐसी कोई बात नहीं है। एक बंदा अगर किसी सामने वाले को उसकी गलती पर उसे माफ कर देता है, उसकी खता पर उसे दरगुजर कर देता है, तो उसे अल्लाह रब्बुल आलमीन इज्जत से नवाजता है, अल्लाह रब्बुल आलमीन उसे बुलंदी अता करता है, उसकी इज्जत को अल्लाह तबारक व तआला माशरे में बढ़ाता है जो बंदा के माफी को इख्तियार करता है। तो मोहतरम सामिन, दूसरी वजह, आज का मुसलमान जो माफी की सिफत से आरी होकर के जिंदगी बसर कर रहा है, माफी की सिफत से दूर होकर के जिंदगी बसर कर रहा है, उसकी दूसरी वजह यह है मेरे भाई कि बंदा आज समझता है कि बदला ना लूं तो मेरा नुकसान होगा, अगर मैं बदला ना लूं, इंतकाम ना लूं, तो मैं सजा अगर ना दूं तो मेरा नुकसान होगा। मोहतरम सामीन, अल्लाह तबारक व तआला ने इस हवाले से बंदे को यह जवाब दिया है कि अगर तुम किसी को माफ करते हो तो इसमें तुम्हारा कोई नुकसान नहीं होगा, तुम्हारे लिए फायदा ही फायदा अल्लाह तबारक व तआला ने रखा है। जो आयत के मैंने आपके सामने पढ़ी खुतबे मसनूना के बाद, उस आयत में अल्लाह तबारक व तआला ने यही बात बयान की, फमन अफा व असलह फअजरुहु अलल्लाह, जो कोई माफ करता है, इस्लाह कर लेता है, उस पर उसके उसका अजर अल्लाह रब्बुल आलमीन पर है। अल्लाह तबारक व तआला ऐसे बंदे को भी जरूर अजर से नवाजेगा, ऐसे बंदे को अल्लाह तबारक व तआला भी जरूर फायदा पहुंचाएगा जो बंदा के माफी को इख्तियार करता है। तो मोहतरम सामीन, आज हमारे मामले में या हमारे जाती मामले में कोई खता कोई गलती करता है तो याद रख लीजिए, अगर हम उसे माफ करते हैं हमारी ये बेइज्जती नहीं बल्कि हमारे लिए एजाज है। अगर हम ऐसे गलती करने वाले बंदे को अगर हम माफ करते हैं, अल्लाह के पास हम अजर पाने वाले रहेंगे। मोहतरम सामीन, इस हवाले से एक और बात बताता चलूं मैं कि आफू दरगुजर करना, इसके हवाले से तारीख में जब हम वाकयात का मुताला करते हैं, तारीख को जब हम पढ़ते हैं, सीरत का जब हम पढ़ते हैं, ऐसे चंद सबक आमोज वाकयात हमें मिलते हैं माफी के हवाले से कि माफी कैसे सलफ ने इख्तियार की, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कैसे कैसे मामलात पर आपने माफी को इख्तियार किया। तो मोहतरम सामीन, आइए आपको मैं बताता चलूं कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में जब हम आपकी सीरत पढ़ते हैं, आपकी सीरत में एक वाकया हमें मिलता है वाकई इफ के नाम से। अगर इस वाकये को हम पढ़ते हैं, इस वाकये में माफी के हवाले से बड़ा बेहतरीन पैगाम हमें मिलता है। इस वाकये को आपने बारह सुना होगा, लेकिन पूरा वाकया मैं नहीं सुनाऊंगा, उसमें से एक हिस्से को बयान करके वाकये के माफ करना कितनी बड़ी अहमियत रखता है, कि कैसे इसे माफ किया, कैसे उसकी फजीलत है, इस वाकये से हमें मालूम होती है। मोहतरम सामीन, हजरत आयशा रजी अल्लाह अन्हु पर अनहा पर जब इल्जाम लगाया गया, बदकिरदारी का जब इल्जाम लगा, इसमें कुछ मुसलमान भी इसके शिकार हुए, उनमें खास करके हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु के बहनजे जिनका नाम मिस्ताह बिन अता था, ये भी उसमें शिकार हो गए, इसके शिकार इस वाकये में। तो ये भी हजरत आयशा रदी अल्लाह अन्हा पे शक करने वाले रह गए। तो हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह अन्हु मिस्ताह बिन अता था, गरीब होने की वजह से, मुहाजिर भी थे गरीब भी थे, तो बहरहाल तो हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह उन पर खर्च किया करते थे। जब पता चला कि मेरी बेटी के बद किरदारी होने के इल्जाम लगाने में शक करने में मिस्ताह बिन अता भी है, तो हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह उन्हों को बड़ा दुख हुआ। जो मुआवजा वो देते थे हजरत मिस्ताह बिन अता को माहाना, उसे रोक लिया। जैसे उसे रोका तो अल्लाह तबारक व तआला ने आयत नाजिल करके तंबीह किया, वल्याफू वल्यस्फहू अला तुहिब्बून अन यग़फिर अल्लाहु लकुम, कि अल्लाह ने फरमाया उन्हें तो चाहिए था कि माफ कर दे, सुलह कर ले, क्या तुम नहीं चाहते कि अल्लाह तबारक व तआला तुम्हें बख्श दे। हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह अन्हु को जब ये बात मालूम हुई, तो हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह अन्हु ने मिस्ताह बिन अता रदी अल्लाह अन्हु को माफ किया। फिर जो वजीफा देते थे, मुआवजा देते थे, बराबर उस वजीफे को, उस मुआवजे को जारी किया। मोहतरम सामीन, इस वाकये में जरा हम सोचने की बात है, कोई आदमी किसी की बेटी पर अगर शक किया जाए,
किसी की इज्जत पर अगर उंगली उठाई जाए, जिंदगी में कभी भी हम उसे पलट कर नहीं देख सकते, जिंदगी में कभी भी पलट करके उसकी मदद हम नहीं कर सकते, जिंदगी में पलट करके उसका साथ हम नहीं दे सकते। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह उन्हु के साथ यही मामला हुआ। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह उन्हु की बेटी हजरत आयशा रजी अल्लाह अन्हा पर जब उंगली उठाई गई, शक की उंगली जब उठाई गई, तो हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह उन्हु को भी बर्दाश्त ना हुआ, लेकिन अल्लाह के हुक्म पर अमल करते हुए बराबर हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह उन्हु ने उस मिस्ताह बिन असाथा को माफ कर दिया। जो मुआवजा बराबर देते थे वो मुआवजा भी देने लगे। क्या ऐसा ये माफी या ऐसी माफी क्या हमारे अंदर हो सकती है? क्या वैसे मामलात में एक आदमी गलती करने के बाद उसे गलती का एहसास हो जाए कि मैंने गलती की है, जब वो उस माफी के काबिल हो तो क्या हम उसे माफ कर सकते हैं? तो मोहतरम सामिन, इसी तरीके से आप देखेंगे कि माफी की ये सिफत इतनी अजीम सिफत है कि इंसान ही नहीं फरिश्ते भी इस सिफत से मुत्तसिफ है मेरे भाई। फरिश्ते भी माफ करने वाले होते हैं। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की रूह को कब्ज़ करने के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने फरिश्ते को भेजा। फरिश्ता आकर के मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि मूसा, अब तुम्हारा दुनिया से जाने का वक्त आ चुका है, अल्लाह ताला मुझे तुम्हारी रूह कब्ज़ करने के लिए भेजा है। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने जैसे ही अपनी मौत की खबर सुनी, गुस्सा आया, फरिश्ते को ऐसा मारा, ऐसा थप्पड़ लगाया, फरिश्ते की आँख टूट गई। फरिश्ता अल्लाह के दरबार में पहुंचा, अल्लाह से कहा, अल्लाह तेरा बंदा मरना नहीं चाहता है अभी और जीना चाहता है। उसके सामने उसकी मौत के हवाले से जब बात की गई तो उसने ऐसा थप्पड़ मारा कि मेरी आंख तक फूट गई। अगर वो तेरा मुअज्जज़ बंदा नहीं होता, उस बंदे का बड़ा मुकाम और मर्तबा नहीं होता, तो अल्लाह मुझसे बदला ले लेता। उसकी इज्जत उसके मुकाम के हवाले को देखते हुए मैंने उसे माफ कर दिया। फरिश्तों के अंदर भी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस सिफत को रखा है कि फरिश्ते भी माफ करते हैं। इसी तरीके से मेरे भाई कि माफी के हवाले से इमाम अहमद बिन हम्बल रहिमहुल्लाह ने एक मिसाल ही कायम कर दी कि इमाम अहमद बिन हम्बल पर जिस बादशाह ने जुल्म के पहाड़ तोड़े थे खल्के कुरान के सिलसिले में कि कुरान ये अल्लाह का ही मखलूक, अल्लाह की एक मखलूक है, ये एक फितना उठता था इमाम अहमद बिन हम्बल के जमाने में। उस वक्त इमाम अहमद बिन हम्बल ने यह फतवा दिया था, ये कहा था कि कुरान अल्लाह का कलाम है, अल्लाह की मखलूक नहीं, अल्लाह की मखलूक नहीं। तो उस वक्त उस जमाने का जो बादशाह था मामून, खलीफा मामून, उसने इमाम अहमद बिन हम्बल पर बहुत जुल्म किया। ऐसे कोड़े इमाम अहमद बिन हम्बल को मारे जाते थे कि जो जल्लाद जो इमाम अहमद बिन हम्बल को कोड़ों से मारता था वह खुद यह बयान करता है कि ऐसे कोड़े इमाम अहमद बिन हम्बल पर गिराए जाते थे, मारे जाते थे, अगर उनमें से एक कोड़ा भी अगर हाथी को मारा जाता तो हाथी चीख उठता। ऐसा जुल्म इमाम अहमद बिन हम्बल के साथ उस खलीफा ने किया, लेकिन इमाम अहमद बिन हम्बल अपनी जिंदगी में बराबर उस बादशाह को माफ करते, उस बादशाह के हक में मगफरत की दुआ करते थे। हमेशा कहते थे अल्लाहुम्मग़फिर लिल्मामून, अल्लाहुम्मग़फिर लिल्मामून, ऐ अल्लाह तुम मामून को बख्श दे, ऐ अल्लाह तुम मामून को माफ कर दे। तो मोहतरम सामीन, कोई हम में से ऐसा है, ऐसा जुल्म सहने के बावजूद जालिम के हक में उसके हक में मगफरत की दुआ करे, जालिम को ऐसे माफ भी करे? मोहतरम सामीन, इमाम अहमद बिन हम्बल ने माफी के हवाले से एक मिसाल ही कायम कर दी कि अपने ऊपर जुल्म ढाने वाले बादशाह के हक में मगफरत की दुआ किया करते थे। मोहतरम सामीन, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी को जब हम पढ़ते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरापा दरगुजर अफू दरगुजर करने वाले पाए जाते हैं। मोहतरम सामीन, ताइफ वालों ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो जुल्म किया, जो आपके साथ जो सुलूक किया, उस सुलूक को देखते हुए पहाड़ों के फरिश्ते जब नाजिल हुए, कहा कि इन बस्ती वालों ने नबी आपको मारा, आपको लहूलुहान किया, आपके साथ बस सुलूकी की, अगर आप हुक्म दें तो इन दोनों पहाड़ों के दरमियान इन बस्ती वालों को पीस कर रख दे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन फरिश्तों से कहा कि नहीं, ऐसा तुम नहीं कर सकते, क्योंकि ये मेरी कौम मुझे नहीं जानती है, मेरे बारे में इल्म नहीं रखती है। आज नहीं, कल इनकी नस्ल इस्लाम कबूल करेगी, कल इनकी नस्ल हिदायत पर आएगी, मैं इनको सजा नहीं देना चाहता।
अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहते तो उन फरिश्तों से कह देते इंतकाम लेते हुए पीस दो, लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माफी को इख्तियार किया। लेकिन अल्लाह के नबी ने जो माफी इख्तियार की उसका फायदा हिंदुस्तान तक पहुंचा मेरे भाई, हिंदुस्तान तक पहुंचा उसका फायदा। मोहम्मद बिन कासिम ताइफ वालों में से हैं, ताइफ ही से ताल्लुक रखने वाले हिंदुस्तान इस्लाम लेकर के पहुंचे। तो मोहतरम सामीन, माफी को हमें इख्तियार करना चाहिए। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे ऐसे मौकों पर आपने माफी का ऐलान किया। आइए इसी तरीके से आप देखें कि फतेह मक्का के मौके पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मक्का फतह किया, मक्के में दाखिल हुए, तो सहाबा किराम ने एक ऐलान किया। सहाबा किराम ऐलान करने लगे, अल्योम यौमुल मलहमा, अल्योम यौमुल मलहमा। अल्लाह सहाबा किराम कर, आज का ये दिन, आज का ये दिन, ये वो दिन है, तिक्का बोटी उड़ाने का दिन है, तिक्का बोटी उड़ाने का दिन है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कानों में जब ये नारा पड़ा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा अल्योम यौमुल मरहमा, अल्योम यौमुल मरहमा। आपने कहा क्या नहीं, ये वो दिन है तिक्का बोटी उड़ाने का नहीं, एक दूसरे पर रहम करने का, एक दूसरे को माफ करने का दिन है। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने वो लोग सामने आए, उन लोगों को सामने लाकर खड़ा किया गया जो आप पर जुल्म किया करते थे, आपको सताया करते थे, आपको गालियां देते थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फतेह मक्का के मौके पर उन लोगों को आपने माफ किया जिसने आपका, आपके चचा का कत्ल किया था, जिसने आपके चचा को शहीद किया उसे आपने माफ किया, जिसने आपके रास्ते में कांटे बिछाए उसे आपने माफ किया, जिसने आपके नमाज की हालत में आप पर ऊंट की ओजड़ी डाली आपने उसे माफ किया, जिसने आपके आपके गर्दन में नमाज की हालत में चादर डाल करके घसीटने की कोशिश किया उसे आपने माफ किया। फतेह मक्का के मौके पर आपने अलल ऐलान ये कहा, खुले आम आपने ऐलान करते हुए कहा ला तसरीब अलैकुम अल्यौम इधहबु इधहबु अंतुमुत्तलका। कहा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आज किसी पर किसी तरह का जुल्म नहीं किया जाएगा, आज सब तुम आजाद हो, तुम पर जुल्म नहीं किया जाएगा। अल्लाह के नबी अलल ऐलान उन लोगों को माफ करते हुए ये बात बयान की। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर एक के साथ माफी का मामला किया। मोहतरम सामीन, माफी एक ऐसी अजीम सिफत है कि अल्लाह तबारक व तआला ने कहा वान ताफू अक्रबु लित्तक्वा, अगर तुम माफी को इख्तियार करते हो तकवे के करीब है। ये इंसान के अंदर तकवा पैदा करने वाली चीज है। आज हम दुनिया और आखिरत में कामयाबी चाहते हैं तो तकवा बहुत जरूरी है, तकवे की बड़ी अहमियत है मेरे भाई। तो ये तकवा अगर हम पाना चाहते हैं तो हम अपने दरमियान हम माफी को हम इख्तियार करें, माफ करने का सलीका अपने अंदर हम पैदा करें, माफ करने की सिफत हम अपने अंदर पैदा करें। वान ताफू अक्रबु लित्तक्वा। अल्लाह तबारक व तआला ने एक और जगह पर कहा वला मन सबर व गफर इन ذلك من عزم الامور। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया जो कोई सबर करता है, माफी को इख्तियार करता है, ये बहुत ही बड़े अजीम कामों में से काम है। अल्लाह तबारक व तआला ने माफी को एक बहुत अजीम काम, एक अजीम अमल, एक बड़ा अमल अल्लाह तबारक व तआला ने बयान किया। मोहतरम सामीन, ये माफ करना ये इतनी अजीम सिफत है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कल कयामत की, इस हदीस को शेख अलबानी रहमतुल्लाहि अलैह ने अपनी किताब सही अल जामे सगीर में से शुमार के सही हदीस है ये कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कल कयामत के दिन, कल कयामत के दिन सारी इंसानियत अल्लाह तबारक व तआला के दरबार में खड़ी होगी। ऐसे मौके पर ऐलान होगा रुतबे वाले कहाँ हैं, रुतबे वाले कहाँ हैं। तो कुछ लोग खड़े होंगे उस मजलिस में, असर के मैदान में कुछ लोग खड़े होंगे, फिर उनसे कहा जाएगा तुम्हारा हिसाब और किताब नहीं होगा, तुम्हारे तुम्हें बगैर हिसाब किताब के जन्नत में दाखिले की इजाजत दी जाती है। वो लोग आहिस्ता आहिस्ता जन्नत के दरवाजे की तरफ जब आगे बढ़ने लगेंगे तो फरिश्ते उनसे पूछेंगे कि तुमने ऐसा क्या अमल किया दुनिया में कि तुम्हें बगैर हिसाब और किताब के जन्नत में दाखिल होने की इजाजत दी गई। तो उस वक्त वो लोग कहेंगे दुनिया में हम पर जुल्म किया जाता था, उस जुल्म पर हम सबर करते थे और जुल्म करने वाले को हम माफ करते थे। जो जुल्म हम पर होता था दुनिया में उस जुल्म पर सबर करते और जुल्म करने वाले को हम माफ करते थे। अल्लाह तबारक व तआला ने इसी के बदले हमें ये मुकाम दिया, इसी के बदले अल्लाह तबारक व तआला हमें इनाम दिया। मोहतरम सामीन, माफ करना ये इतनी अजीम सिफत है। इतना ही नहीं मेरे भाई कि माफ करना ये इतनी अजीम सिफत है कि इंसान अगर माफी को इख्तियार कर ले दुश्मनियां कम हो जाती हैं, नफरतें कम हो जाती हैं। ऐसे इंसान से दुश्मनी कोई भी नहीं रखता, दुश्मनी रखना कोई पसंद नहीं करता। जो इंसान माफ करता है वो इंसानों के दिलों में मोहब्बत को पैदा करता है, वो इंसानों के दिलों में उसकी नफरत कम हो जाती है। इसके एक वाज़ेह मिसाल, वो वाकया मैं आपके सामने बयान, जिस वाकये को बारहा आपने सुना होगा, मैं यमनाउ का मिन्नी वाली हदीस मेरे भाई,
अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक जंग से वापस होते हुए एक जगह पर पड़ाव किया, सारे सहाबा फैल करके आराम करने लगे, दोपहर का वक्त था। तो मोहतरम सामीन, ऐसे मौके पर एक दुश्मन अल्लाह के नबी को तन्हा पाते हुए, अल्लाह के नबी तन्हा एक दरख्त के नीचे अपनी तलवार लटकाए हुए सो गए थे, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तन्हा पा करके आप ही की तलवार निकाल करके अल्लाह के नबी को ठोकर मार करके उठा करके कहा था, मैं यमनउका मिन्नी, ऐ मोहम्मद आज बताओ आपको कौन बचाने वाला है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस वक्त कहा, अल्लाह अल्लाह अल्लाह, तीन मरतबा आपने जिक्र किया। अल्लाह का नाम सुनकर के उस काफिर के अंदर थरथराहट पैदा हुई, एक मौजिज़ा था ये। मोहतरम सामीन, तलवार नीचे गिरी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वही तलवार उठाए, उससे उस काफिर से पूछा, मैं यमनउका मिन्नी, अब बताओ तुम्हें कौन बचाएगा। उस वक्त अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उसने कहा कि आप माफ करने वाले हैं, माफ करने वाले के बेटे हैं, करीम के बेटे हैं, आप माफी को पसंद करते हैं, माफ करेंगे, आपसे खैर की उम्मीद है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे कहा, क्या तुम गवाही दोगे कि अल्लाह ताला के अलावा कोई माबूद नहीं, मैं अल्लाह का रसूल हूं। तो उसने कहा कि नहीं। तो मोहतरम सामीन, अल्लाह के नबी उससे ये कह रहे कि अगर तू गवाही दे कि अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं और मैं अल्लाह का रसूल, यह गवाही दे तो मैं तुझे छोड़ूंगा। तो उसने कहा नहीं ला। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उसने कहा, लेकिन मैं ये बात तो कबूल नहीं करूंगा, लेकिन जिंदगी में कभी भी आपके खिलाफ नहीं लड़ूंगा और अपनी कौम का कभी मैं साथ नहीं दूंगा। ये कह करके वो निकल गया, अपने साथियों के पास आकर के उसने कहा कि उसने कहा जीतुकुम मिन खैर इंदिन नास, यही जुमला है मेरे भाई कि जो मुझे इस वक्त तरीन तौर पर पेश करना है कि इंसान जब माफ करता है, माफी की सिफत को आम कर लेता है माशरे के अंदर, वो इंसान के दुश्मन कम होते हैं, वो इंसानों की दिलों में नफरतों को कम करता है, अपनी मोहब्बत को बढ़ाता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे जब माफ कर दिया तो अपने सहाबा के, अपने साथियों के पास आकर उसने कहा कि जीतुकुम मिन इंद खैरिन नास, मैं तुम्हारे पास ऐसे इंसान के पास से आ रहा हूं जो लोगों में सबसे बेहतरीन है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उसने तारीफ की। मोहतरम सामीन, माफ़ करना ये इतनी अजीम सिफत है जो जब ये इतने दलाइल मैंने जो आपके सामने रखे उनमें से एक अहम बात बयान करके अपनी बात को मैं ख़त्म करूंगा। आज हम ये सोचते हैं कि कितनी बार मरतबा हमें गलती करने वाले को माफ़ करना चाहिए, कितने मरतबा हम माफ़ करें। अबू दाऊद की रिवायत है मेरे भाई कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक सहाबी ने पूछा, अल्लाह के नबी मेरा गुलाम मेरे मामले में, मेरे मातहत मेरे मामले में गलती करते हैं, मैं कितने मरतबा उनको माफ़ करूँ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोश रहे, दोबारा सवाल किया, दोबारा भी आप खामोश रहे। तीसरी मर्तबा में जब सवाल हुआ तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपने मातहतों की गलतियों को 70 से ज्यादा मर्तबा तुम माफ करो। मोहतरम सामीन, एक आध मर्तबा हम माफ करके उसके साथ बहुत कुछ हम मामला कर लेते हैं अपने मातहतों के साथ। यह हदीस पर गौर करके देखिए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीन मर्तबा सवाल करने के बाद ये कहते हैं कि 70 मर्तबा तुम उसे माफ करते हो तो तब भी चलेगा, उससे भी जायद मर्तबा तुम अपने मातहतों को माफ करो। तो मोहतरम सामीन, माफी एक बहुत अजीम सिफत है जिसे मुझे और आपको अपनाना चाहिए। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला मुझे कहने और आपको सुनने से ज्यादा अमल की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला माफी की इस अजीम सिफत को अपने अंदर पैदा करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।